हेलो किड्स, आज हम देखने वाले हैं बड़े बड़े वाहनों के नाम जो बहुत ताकतवर होते हैं और उनके मज़ेदार फैक्ट्स। वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत मजा आएगा। Let's go! ये देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। ये बड़ी ट्रक भारी मिट्टी और पत्थर ले जाने के लिए इस्तेमाल होती है। निर्माण स्थलों पे ये सबसे ज़्यादा दिखाई देता है। ये देखो बच्चों, ये है बुलडोज़र। इसके सामने बड़ा ब्लेड लगा होता है जो मिट्टी और मलबा हटाता है। सड़क और इमारत बनाने में बहुत मदद करता है। ये देखो बच्चों, ये है एक्सकेवेटर। इसे खुदाई मशीन कहते हैं। इसमें लंबा आर्म्स होता है जो गहरी खुदाई करता है। ये भारी पत्थर आसानी से उठा लेता है। ये देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर ट्रक। इसका बड़ा ड्रम घूमकर सीमेंट को मिलाता रहता है। इसके बिना कंक्रीट सही जगह नहीं पहुंच पाता है। ये देखो बच्चों, ये है फायर ट्रक। इसे दमकल कहते हैं। ये आग बुझाने के लिए तेज सायरन के साथ दौड़ती है। इसमें लंबी सीढ़ी और पानी की बड़ी नली लगी होती है। ये देखो, ये है गार्बेज ट्रक, मतलब कचरा गाड़ी। शहर का कूड़ा उठाकर साफ सफाई बनाए रखती है। इसमें कचरा दबाने वाली मशीन भी लगी होती है। ये देखो, ये है क्रेन ट्रक। भारी सामान को ऊंचाइयों तक उठाने के लिए इस्तेमाल होता है। इमारत बनाने में बहुत उपयोगी है। ये देखो, ये है फॉर्कलिफ्ट। ये गोदामों में भारी बॉक्स उठाने के लिए काम करती है। कम जगह में भी आसानी से घूम सकती है। ये देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर। खेतों में हल चलाने और सामान ढोने के काम आता है। खेतीबाड़ी का सबसे महत्वपूर्ण वाहन है। ये देखो बच्चों, ये है कंबाइन हार्वेस्टर। ये फसल कटाई, सफाई और अलग करने तीनों काम करता है। बड़े खेतों में किसान का बड़ा सहायक है। ये देखो, ये है रोड रोलर। ये सड़क को दबाकर सपाट बनाता है। इसके रोलर बहुत भारी होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है बल्कर ट्रक। ये सीमेंट या अनाज जैसी ढीली चीजें ले जाती है। लंबे रूट पर इस्तेमाल होती है। ये है कंटेनर ट्रक। ये बड़े कंटेनर एक जगह से दूसरे जगह ले जाती है। पोर्ट्स और बड़े गोदामों में खूब मिलती है। ये देखो, ये है टो ट्रक। खराब गाड़ियों को खींचकर वर्कशॉप तक ले जाती है। सड़क दुर्घटना में बहुत काम आती है ये देखो, ये है स्नो प्लो ट्रक। ये बर्फ को हटाकर रास्ता साफ करती है। ठंड वाले देशों में ये बहुत जरूरी वाहन है। ये देखो, ये है लॉग कैरियर ट्रक। ये लंबे लंबे पेड़ के तने ले जाने के लिए इस्तेमाल होती है। वनों में यह आमतौर पर दिखाई देती है। ये देखो बच्चों, ये है टैंकर ट्रक। ये तेल, पानी या दूध जैसी लिक्विड चीजें ले जाती है। इसके पीछे बड़ा गोल टैंक लगा होता है। ये देखो, ये है आर्म ट्रक। ये पैसों और कीमती सामान को सुरक्षित ले जाती है। भारी सुरक्षा के साथ बनाई जाती है ये वाहन। ये है व्हील लोडर। ये मिट्टी, रेत और पत्थर को स्कूप करके उठाने में काम आती है। कंस्ट्रक्शन साइट पर बहुत ज़रूरी मशीन है। वाह, आपने आज बहुत सारे बड़े वाहन सीख लिए। पसंद आया हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।